ଓଡ଼ିଶା ଶୁଭ ସକାଳ ପ୍ରଥମ ଖବରକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମାଧୁରୀ। ପ୍ରଥମେ ହେଡ୍‌ଲାଇନ୍ସ। ଆଜିଠୁ ଆରମ୍ଭ ଟି20 ବିଶ୍ୱକପ୍ କ୍ରିକେଟ। 16 ଟିମ୍ ମଧ୍ୟରେ 45 ମୁକାବିଲା। ଅକ୍ଟୋବର 24 ଭାରତ ପାକିସ୍ତାନ ମହାମୁହିଁ। 14 ନଭେମ୍ବରରେ ୱାର୍ଲ୍ଡ କପ୍ ଫାଇନାଲ ରାଉଣ୍ଡ 1 ପ୍ରଥମ ମ୍ୟାଚରେ ଓମାନ ପାପୁଆ ନ୍ୟୁ ଗିନି ଭେଟ୍କାଟ। ରାହୁଲ ଦ୍ରାବିଡ ହେବେ ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ପରବର୍ତ୍ତୀ କୋଚ୍। ଟି20 ବିଶ୍ୱକପ୍ରେ ଦ ୱାଲ୍ଙ୍କୁ ନୂଆ ଦାୟିତ୍ୱ। ଦ୍ରାବିଡ଼ଙ୍କ ନିଯୁକ୍ତି ନେଇ ଷ୍ଟାର୍ ଖେଳାଳିଙ୍କ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା। ଭାରତର ଅଭୂତପୂର୍ବ ସଫଳତା ହାସଲ ସମସ୍ତ କ୍ରିକେଟ୍ ପ୍ରେମୀଙ୍କ ଆଶା। ଭାରତର କୋଭିଡ୍ ପରିଚାଳନାକୁ ଆଇଏମ୍ଏଫ୍ର ଉଚ୍ଚ ପ୍ରଶଂସା। ମହାମାରୀ ମୁକାବିଲା ପାଇଁ ଭାରତ ନେଇଛି ସଫଳ ପଦକ୍ଷେପ। ଦେଶର ଦୁର୍ବଳ ବର୍ଗଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟକାରୀ ହେବ କଲ୍ୟାଣମୂଳକ ଯୋଜନା। ଆର୍ଥିକ ନୀତିର ସରଳୀକରଣକୁ ମଧ୍ୟ ଉଚ୍ଚ ପ୍ରଶଂସା କଲା ଆଇଏମ୍ଏଫ୍। ଆଜି 5 ଜିଲ୍ଲାରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା। ବିଜୁଳି ଘଡ଼ଘଡ଼ି ସହ ବର୍ଷା ସମ୍ଭାବନା। 16 ଜିଲ୍ଲାକୁ ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ। 19 ଯାଏଁ ଜାରି ରହିବ ବର୍ଷା। ଭାରତୀୟ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗର ସୂଚନା। କେରଳରେ ପ୍ରକୃତିର ତାଣ୍ଡବ। ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ପରେ ବନ୍ୟା ସ୍ଥିତି। ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ଭୂସ୍ଖଳନ। 6 ଜଣଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ। ଅନେକ ନିଖୋଜ। 5 ଜିଲ୍ଲାକୁ ରେଡ୍ ଆଲର୍ଟ। ଅକ୍ଟୋବର 20 ଯାଏଁ କଲେଜ ବନ୍ଦ ଘୋଷଣା କଲେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ପିନରାଇ ବିଜୟ। ଡ୍ରଗ୍ସ ଓ ପର୍ଣ୍ଣୋଗ୍ରାଫି ଜାଲରେ ବଲିଉଡ୍ ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି ନାମୀଦାମୀଙ୍କ ନାଁ। ରାଜ କୁନ୍ଦ୍ରାଙ୍କୁ ଅଭିନେତ୍ରୀ ସଲିନ ଚୋପ୍ରାଙ୍କ ଆଟାକ୍। କୁନ୍ଦ୍ରାଙ୍କ ବିରୋଧରେ କଲେ ମିଳୁଛି ଅଣ୍ଡରୱାର୍ଲ୍ଡ ଧମକ। ଦିନକୁ ଦିନ ଜଟିଳ ହେଉଛି ମାମଲା। କନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ ଫାର୍ମ ଓ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନର ମଧୁ ଚନ୍ଦ୍ରିକା। ଖଣି ଲୁଟୁଛି ଠିକା କମ୍ପାନୀ। ବେନାମୀ ମାର୍ବଲ ପଥର ଚୋରାଚାଲାଣ ଅଭିଯୋଗ। ପାୱାରଫୁଲ ବିଜେଡି ନେତାଙ୍କ ସାମିଲ। ସବୁ ଜାଣି ଚୁପ୍ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ। ଏବଂ ବନ୍ଧୁତ୍ୱ ମଣିଷ ପଣିଆର ନିଆରା ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ସୃଷ୍ଟି। ବନ୍ଧୁଙ୍କ ଜୀବନ ପାଇଁ ଭିକ୍ଷା ମାଗୁଛନ୍ତି ବନ୍ଧୁ। କ୍ୟାନ୍ସରରେ ପୀଡ଼ିତଙ୍କ ଚିକିତ୍ସା ପାଇଁ ଦ୍ୱାର ଦ୍ୱାର ଭିକ୍ଷା ସଂଗ୍ରହ। ଅନ୍ୟପଟେ ସରକାରୀ ସହାୟତା ଲୋଡ଼ିଲେ ପରିବାର। ଆଜି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବରକୁ ଆଜିଠୁ ଆରମ୍ଭ ହେଉଛି ବହୁ ପ୍ରତୀକ୍ଷିତ ଟି20 ବିଶ୍ୱକପ୍ କ୍ରିକେଟ। 16 ଟିମ୍ ମଧ୍ୟରେ 45 ଟିମ୍ ମୁକାବିଲା ହେବ। ଅକ୍ଟୋବର 24 ଭାରତ ତାର ପାରମ୍ପରିକ ପ୍ରତିଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱୀ ପାକିସ୍ତାନକୁ ଭେଟିବ। ଏହାସହ 14 ନଭେମ୍ବରରେ ବିଶ୍ୱକପ୍ ଫାଇନାଲ ଲଢ଼େଇ ହେବ। ତେବେ ଆଜିର ରାଉଣ୍ଡ 1 ପ୍ରଥମ ମ୍ୟାଚରେ ଓମାନ ଓ ପାପୁଆ ନ୍ୟୁ ଗିନି ମୁହାଁମୁହିଁ ହେବେ। ଏକ ବ୍ୟାନର ନେଇ ସେମାନେ ଗାଁକୁ ଗାଁ ଓ ଘରକୁ ଘର ବୁଲି ସହାୟତା ମାଗୁଛନ୍ତି। ସରିଲା ପ୍ରତୀକ୍ଷା। ଆଜିଠୁ ICC T20 ବିଶ୍ୱକପ୍ ଓମାନ ଓ UAE ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଫଟାଫଟ କ୍ରିକେଟ ଲଢ଼େଇ। 16 ଟିମ୍ ମଧ୍ୟରେ 45 ମୁକାବିଲା ନେଇ T20 ବିଶ୍ୱକପ୍ର ସପ୍ତମ ସଂସ୍କରଣ। ପ୍ରଥମେ ଯୋଗ୍ୟତା ପର୍ଯ୍ୟାୟ ଓ ପରେ ସୁପର 12 ରାଉଣ୍ଡ ହୋଇ ନକ୍ଆଉଟ୍ରେ ପ୍ରବେଶ କରିବ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ। ସୁପର 12 ରାଉଣ୍ଡରୁ ବିଶ୍ୱକପ୍ର ମହାମୁକାବିଲା ଆରମ୍ଭ ହେବ। ଯୋଗ୍ୟତା ପର୍ଯ୍ୟାୟ ରାଉଣ୍ଡ ମଧ୍ୟ ଢେର ମନୋରଞ୍ଜନ ଯୋଗାଇବ। ଏହି ରାଉଣ୍ଡର 8 ଦଳ ମଧ୍ୟରୁ ଶ୍ରେଷ୍ଠ 4 ଦଳ ସୁପର 12ରେ ପ୍ରବେଶ କରିବେ। ରାଉଣ୍ଡ 1ରେ ଶ୍ରୀଲଙ୍କା, ବାଂଲାଦେଶ, ଆୟାରଲାଣ୍ଡ, ନେଦରଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ସ୍କଟଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ନାମିବିଆ, ଓମାନ ଓ ପାପୁଆ ନ୍ୟୁଗିନି ଯୋଗ୍ୟତା ପର୍ଯ୍ୟାୟ ପାଇଁ ଜୋରଦାର ଲଢ଼େଇ କରିବେ। ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟର ପ୍ରଥମ ଦିନରେ ଓମାନ ସହ ପାପୁଆ ନ୍ୟୁଗିନି ମୁହାଁମୁହିଁ ହେଉଥିବା ବେଳେ ବାଂଲାଦେଶକୁ ଟକ୍କର ଦେବ ସ୍କଟଲ୍ୟାଣ୍ଡ। ପ୍ରଥମ ରାଉଣ୍ଡରୁ 4ଟି ଦଳ ସୁପର 12ରେ ପ୍ରବେଶ କରିବେ। ମୋଟ 12ଟି ଦଳକୁ 2 ଗ୍ରୁପରେ ଭାଗ କରାଯିବ। ପ୍ରତି ଗ୍ରୁପରେ 6ଟି ଲେଖାଏଁ ଦଳ ରହିବେ। ରାଉଣ୍ଡ ରବିନ୍ ଫର୍ମାଟରେ ମ୍ୟାଚ୍ ଖେଳାଯିବ। ଉଭୟ ଗ୍ରୁପର ଶ୍ରେଷ୍ଠ 2ଟି ଲେଖାଏଁ ଦଳ ସେମିଫାଇନାଲକୁ ଉନ୍ନୀତ ହେବେ। ଦୀର୍ଘ 5 ବର୍ଷ ପରେ T20 ବିଶ୍ୱକପ୍ ଫେରିଛି। ଭାରତ ଏଥର ବିଶ୍ୱକପ୍ ଆୟୋଜନ କରୁଛି, କିନ୍ତୁ ଭାରତୀୟ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରୁ ଦର୍ଶକ ନାହାନ୍ତି। କରୋନା ମହାମାରୀ ଯୋଗୁଁ ଭାରତରୁ ସ୍ଥାନାନ୍ତରିତ ହୋଇଛି ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ। ଓମାନ ଓ UAE ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ଆୟୋଜନ କରାଯାଉଛି। ଯୋଗ୍ୟତା ପର୍ଯ୍ୟାୟ ସମସ୍ତ ମ୍ୟାଚ୍ ଓମାନରେ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେବ। UAE ସୁପର 12, ସେମିଫାଇନାଲ ଓ ଫାଇନାଲ ଖେଳାଯିବ। ଅନ୍ୟପଟେ ଅକ୍ଟୋବର 24 ଭାରତ ତାର ପାରମ୍ପରିକ ପ୍ରତିଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱୀ ପାକିସ୍ତାନକୁ ଭେଟିବ। ଏହି ମ୍ୟାଚ୍ ଉପରେ ସାରା ବିଶ୍ୱର ନଜର ରହିଛି। ଏହାସହ 14 ନଭେମ୍ବରରେ T20 ବିଶ୍ୱକପ୍ର ଫାଇନାଲ ମୁକାବିଲା ଖେଳାଯିବ। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ, ଅର୍ଗସ ନ୍ୟୁଜ। ଏ ବାବଦରେ ଅଧିକ ସୂଚନା ପାଇଁ ଆମ ସହିତ ରିପୋର୍ଟର ସୁଶାନ୍ତ ସାହୁ ଯୋଡ଼ି ରହିଛନ୍ତି ଫୋନ୍ ଲାଇନ୍ରେ। ସୁଶାନ୍ତ, ଆରମ୍ଭ ହେଉଛି ବହୁ ପ୍ରତୀକ୍ଷିତ T20 ବିଶ୍ୱକପ୍। ପ୍ରଥମ ଦିନରେ
किए क्या टक्कर देव बा मैदान को क्यों टीम ओल्लैबे सहित मोट केतोटी टीम रोचते देखो माधुरी आप जानते जो रही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप क्वालिफायर मैच आज स्टार्ट होगा जहां रही था सुपर ट्वेल्व प्रथम जो आठटी टीम जो मैंने कि टी ट्वेंटी रैकिंग रे एक रु आठ था से सीधा सड़क क्वालिफाय कर मात्र अन्य जो चारोटी स्पॉट जो सब रही था किसी जन टेस्ट पेइंग लेसन कथा कहवा कि अन्य जो गुड़ा सब आसोसिएट कंट्री मैंने रही था से मुकाबला होता है बर्तमान आप जहाँकि आज जो मुकाबला हम से जो चारोटी स्पॉट जो सुपर ट्वेल्व जो चारोटी टीम से स्थान पक्का करने मुकाबला हम जहाँकि रही समस्त जो क्वालिफायर मैच से गुड़िक ओमान ने खेल से आज जो दुईट मैच खेल प्रथम मैच रे पपुआ न्यूगिन भेट ओमान को सही भाव द्वितीय मैच रे स्कॉटलैंड भेटुची बांग्लादेश को अन्य पक्षे आपण जदि देखिबे जो जो देश गुड़िक एथिरे रही जो माने कि क्वालिफाइंग खेलुचंती विशेष भाव श्रीलंका एवं बांग्लादेश को संभावना अधिक रही आपण जानिचंती श्रीलंका मध्य 2000 जदि 2000 कथा कहबा 2016 रे जो होतला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से भल प्रदर्शन करथला देखा सी भारत को फाइनाल हरे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीति तेणु यह दृष्टि देखा गले श्रीलंका और बांग्लादेश क्वालिफाई करार संभावना बेसी रही अंपे अन्य दुईट स्पॉट जदि देखा स्कॉटलैंड अधिका भूमिका रही सहित आयरलैंड से भाव प्रमुख दाबीदार रही आउ गोटे कथा जोटा कहते आपण जोटा रही 24 तारीख मैच इंडिया वर्सेस पाकिस्तान निहत भाव गोटे हाई वोल्टेज मैच और ए समस्ते अनई बस अंपे काली जदि कह काली भारत तार प्रथम मैच खेलु 18 और 20 तारीख दुईट मैच इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया विपक्ष में भारत तार अभ्यास मैच दुईट खेल जो भाव आप देखुं जो भाव वर्तमान आईपीएल जस्ट सरला अभ्यास मैच रे जिते जो सब यंग टैलेंट रही जो मैंने कि आईपीएल रु पिक को विशेष भाव भारत चांस दे पारे और तार जो बेंच स्ट्रेंथ रही भारतीय दल रहा टेस्ट करेंगे पाखापाखि समस्त दल वर्तमान टी ट्वेंटी विश्वकप प्रस्तुति कर सारे प्रस्तुति शेष पर्यायर पहुंची आज आरंभ हो टी ट्वेंटी विश्वकप क्रिकेट सब पारंपरिक प्रतिद्वंदी पाकिस्तान को भेटिब अक्टोबर 24 रे भारत एवं दमदार खेल प्रदर्शन करियो बोली आशा रही बहुत बहुत धन्यवाद सुशांत आपनकर तमाम सूचना पाई। टीम इंडिया सह पुणी द वर्ल्ड नुआ भूमिका रे टीम इंडिया सह जोड़ी हेबो राहुल द्रविड एवं राहुल भारतीय क्रिकेट टीम रो मुख्य कोच भाबे नियुक्त हेबे तबे टी ट्वेंटी विश्वकप पर से एही दायित्व ग्रहण करिबा एक प्रकार निश्चित होइछि। टीम इंडिया सह पुणी द वाल नुआ भूमिका रे टीम इंडिया सह जोड़ी हेबे राहुल द्रविड भारतीय टीम रो नुआ मुख्य प्रशिक्षक हेबे द्रविड टी ट्वेंटी विश्वकप पर रवि शास्त्री स्थान ने राहुल भारतीय क्रिकेट किंवदंती खेलाड़ी राहुल द्रविड़ पुणि थे नुआ भूमिका रे टीम इंडिया सह जोड़ी हे राहुल भारतीय क्रिकेट टीम रो मुख्य कोच भावे निजुक्त हे टी ट्वेंटी विश्वकप पर दायित्व दिया एने चूड़ा घोषणा होन राहुल नुआ निजुक्ति एक प्रकार निश्चित होई आईपीएल 2021 फाइनाल राहुल द्रविड बीसीसीआई अतिथि मध्य जड़े थे समय से कोच हे सहमति प्रकाश कर 2023 पर्यंत राहुल यही भूमिकार रे वर्तमान द्रविड राष्ट्रीय क्रिकेट एकाडेमी मुख्य रही बेले मुख्य प्रशिक्षक दायित्व ग्रहण करने पूर्व से ही पद छाड़े द्रविड को कोच पर मोटा अंकर राशि प्रदान कर किसी रिपोर्ट अनुसार 10 कोटी टंका वेतन आकार में दिजिव यह राशि सबुठू अधिक वेतन पाई भारतीय कोच करपरी द्रविड़ों सह पारस हेम्ब्रम टीम इंडिया नुआ बोलिंग कोच हेपरी विक्रम राठौर बैटिंग कोच भाव टीम सह निज भूमिका जारी रखे पारस अंडर 19 स्तर में द्रविड़ों सह कम करते श्रीलंका गस्त समय से रही द्रविड़ों नेतृत्व में टीम इंडिया संभवतः 4टी आईसीसी इवेंट खेल आसंता वर्ष टी ट्वेंटी विश्वकप एवं 2023 50 ओवर विश्वकप परी दुईट बड़ टूर्णमेंट या छड़ा वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप रो फाइनल 2023 समस्त आशा द्रविड निज कोचिंग रे आईसीसी इवेंट जितबार स्वप्न पूरण करेंगे सेपटे 2013 मसीहा भारत कौन सी आईसीसी इवेंट
जीति पारिना 2013 टीम इंडिया चंपियन ट्रॉफी जीति विराट कोहली एवं रवि शास्त्री कार्यकाल में वर्तमान सुधा दुईट आईसीसी इवेंट हर तृतीय थर पर टीम इंडिया सह द्राविड यह तृतीय थर होते राहुल द्राविड भारतीय टीम सह कम करेंगे तांकर प्रथम कार्यकाल 2014 थिला जेतेबेले से टेस्ट सीरीज रे बैटिंग परामर्शदाता भाव इंग्लैंड गस्त करते यापर द्राविड जुलाई 2021 रे अंतरीण मुख्य कोच भाव टीम सह जोड़ी होते इंग्लैंड पूर्वतन खेलाड़ी माइकल वांग ट्वीट कर विश्व को चेताई से कहते जदि राहुल द्राविड भारतीय टीम कोच होगा जाऊँगी तेज सारा दुनिया को अधिक सावधान रहा दरकार राहुल द्राविड ब्याट्समैन भाव में जीक सफल थे प्रतीक्षक भावे प्रदर्शन चमत्कार रही नुआ भूमिकार मध्य द्राविड अद्भुत पूर्व सफलता हासिल करंतु एहि समस्त क्रिकेट प्रेमी को आशा ब्यूरो रिपोर्ट अर्गस न्यूज देशरे द्रुत गति रे चलीचे सार्वजनीन कोविड टीकाकरण सेतिपाई भारतर कोविड परिचालना एबे विभिन्न विश्वस्तरीय संस्थार दृष्टि आकर्षण करि पारेछे मोदी सरकार को सठिक कोविड परिचालना को एबे उच्च प्रशंसा करिछि आंतर्जातिक मुद्रा पांठि बा इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड IMF या सहित केन्द्र सरकार देशर आर्थिक विकास पाई नेतिबा विभिन्न पदक्षेप को मध्य समय उपयोगी बोली IMF कहिछे भारतर कोविड परिचालना को आंतर्जातिक मुद्रा पांठिर उच्च प्रशंसा महामारी मुकाबला पाई भारत नेछि सफल पदक्षेप देश पाई समय उपयोगी श्रम संस्कार एवं घरैकरण कार्य आर्थिक नीतिर सरलीकरण को मध्य उच्च प्रशंसा कला IMF 2021-22 रे 9.5% रहिबो भारतर आर्थिक अभिवृद्धि जहाँ चीन ठारु अधिक विश्वर विभिन्न बड़ एवं विकसित देश एबे भी महामारी कोविड कबलरु मुकाबला पाई लड़ई जारी रखिथिबा बेले भारत नेइछि अनेक सफल पदक्षेप देशर द्रुत गति रे चलीछि सार्वजनीन कोविड टीकाकरण सेतिपाई भारत कोविड परिचालना एबे विभिन्न विश्वस्तरीय संस्थार दृष्टि आकर्षण करिपारिछि मोदी सरकार सठिक कोविड परिचालना को एबे उच्च प्रशंसा करिछि आंतर्जातिक मुद्रा पांठि बा इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड IMF कोविड जनित महामारी परिस्थिति को नियंत्रण करने को जाए भारत जो पदक्षेप नहीं उच्च प्रशंसा करने सहित IMF कही दिगरे भारत कार्य बेस द्रुत एवं संतोषजनक ए बाबद Article 4 नाम एक रिपोर्ट प्रकाश कर IMF एथिरे भारत सरकार का विभिन्न कल्याणकारी पदक्षेप को मध्य उच्च प्रशंसा कर महामारी सत्वे भारत जो श्रम संस्कार और घरैकरण काम कर प्रशंसा करने सहित दुर्बल वर्ग को दि जा विभिन्न आर्थिक सहयोग आर्थिक नीतिर सरलीकरण लिक्विडिटी व्यवस्था आर्थिक उदारीकरण रेगुलेटरी पॉलिसी एवं अन्य सब पदक्षेप को समय उपयोगी बोली IMF रिपोर्टे कह एपरि निरंतर उद्यम द्वारा भारत खूब शीघ्र महामारी जनित मांदा अवस्था मुकुली पारिबो बोली प्रकाश करिछि IMF IMF आहुरी मध्य कहिछि जे महामारी पूर्वरु भारत विश्वर अन्यतम द्रुत आर्थिक अभिवृद्धिर देश रहितला एवं देशरे कोटि कोटि दुर्बल वर्गर लोकंकु दारिद्र्यरु उद्धार करबा काम जारी रखिथिला मात्र महामारी एबे देश सामनारे स्वास्थ्य एवं अर्थनीति क्षेत्रे सबुठु बड चैलेंज सृष्टि करिछि सबुठ बड़ समस्या ठिया कोविडर द्वितीय लहर परिस्थिति तबे वर्तमान भारत सरकार जो सब योजना करी परिस्थित मुकुबारे साय कर आंतर्जातिक मुद्रा पांठि कोविड मुकाबला रे भारत सार्वजनीन टीकाकरण तार रिपोर्ट रे उच्च प्रशंसा कर IMF भारत में टीकाकरण पूर्व अपेक्षा एवं आहरी द्रुतगति में चली दिगरे मोदी सरकार पदक्षेप को स्वागत कर 2021-22 आर्थिक वर्ष में भारत आर्थिक अभिवृद्धि 9.5% रहा सहित मुद्रास्फीति 6.5% रही आकलन कर IMF निकटने RBI तरफ सामान आकलन करे सबुठ बड़ कथा यह समय चीन आर्थिक अभिवृद्धि भारत ठारू कम रही कीन में पुंजनिवेश कमु 2021-22 यार आर्थिक अभिवृद्धि 8% रही किद ते आकलन कर आंतर्जातिक मुद्रा पांठि छोटो ब्रेक रो ब्रेक परे खूब शीघ्र फिर ब्रेक परे स्वागत आज 5 जिले में प्रबल वर्षा संभावना बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षार आकलन करिछि पानीपाग विभाग यहसह 16 जिला को येलो वार्निंग जारी करा जाइछि
19 वर्षा जारी रही आंचलिक पानीपाग केन्द्र पक्षर् आज केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक और जाजपुर आदि पांचटे जिले में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। ए बाबद अधिक सूचना पाई आम सहित स्वप्नांचल जोड़ी रही रिपोर्टर स्वप्न पांचटे जिले में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही मुख्यतः पानीपाग विभाग पक्षर् कौन कौन सब आकलन करा प्रति विपद अच्छी के जिला प्रति रेड वार्निंग येलो वार्निंग जारी करा निहाती भाव में माधुरी जो भाव में वर्तमान लघुचाप सृष्टि आसंता राज्य में आसंता चार दिन पर्यंत प्रबल रु अति प्रबल वर्षार संभावना रही गत 24 घंटा मध्य विभिन्न अंचल विभिन्न जिला मानक प्रबल रु अति प्रबल वर्षा सहित घड़घड़ी जहाँ पाणीपाग विभाग आकलन करुच्चे जे चार दिन पर्यंत जो वर्षा रहा विभिन्न जिला को अधिक प्रभावित कर जो येलो वार्निंग जारी कर विशेषतः जदि देखा पूरी खोर्धा कटक केन्द्रापड़ा जगत सिंहपुर एवं भद्रक एवं बालेश्वर ये तमाम जिला को येलो वार्निंग जारी करा एवं विभिन्न जिला को रेड वार्निंग जारी करा कहीं जो उत्तर पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसगर एवं उत्तर आंध्र प्रदेश रे यहाँ प्रबल रु प्रबल वर्षार संभावना रही है लघुचाप सृष्टि सेपटे जब देखा आंडामान सगर में यह घूर्णिवलय रूप नहीं तेणु 24 घंटा मध्य अधिक रु अधिक वर्षार संभावना रही जो जिला मानू रेड वार्निंग जारी करा एसआरसी पक्षर सूचना रही निकटस्थ थिबा समुद्र उपकूलवर्ती जिला मानू जो मत्स्यजीवी मान समुद्र को जाउछन्ते तांकु मध्य मना करा जिवो एवं जो कथा कह जाउतला पूर्वर जे बात्यार संभावना सृष्टि अछि ओडिसा रे ता मध्य ए पर्यंत स्पष्ट होइनै एवं गोटे प्रकार टळीछि बोली विपद कहि परिबा काहेकि ना भारतीय पाणीपाग केन्द्र पक्षरु ए पर्यंत कोनोसी आनुमानिक बा स्पष्टीकरण करा जाइनै सेपटे जो वर्षार संभावना रहिछि आसंता 24 घंटा मध्य उत्तर ओडिसा एवं दक्षिण ओडिसा को अधिकरु अधिक वर्षा हेबो बोली कह जाउछि जा केन्दुझर एवं ब्रह्मपुर गजपति गंजाम कोरापुट खंडमाल रायगड़ा ए सब अंचल जिले में अधिक रु अधिक वर्षार संभावना रही जो रेड एवं येलो वार्निंग जारी कराई से समस्त जिलार जिलापाल माने अधिक रु अधिक तदारख करेंगे कहीं तलिया अंचल अधिक पा जमिपे और जहाँ गत 24 घंटार रिपोर्ट कहूँ जो अधिक रु अधिक वर्षा हो जाए जहाँ ब्रह्मपुर सहर से जदि कह 115 मिलीमिटर वर्षा हो सबुठ कम जदि देखा तेल भुवनेश्वर 13.8 मिलीमिटर वर्षा होती माधुरी ओके बहुत बहुत धन्यवाद स्वप्न आपंकर तमाम सूचना विशेषकर जो सब स्थान को दि जाए रेड वार्निंग येलो वार्निंग जिलापा सतर्क रहा कहुत बहुत धन्यवाद आज परवर्त खबर को केरल में पुणि थे देखा मिली प्रकृतिर तांडव राज्य में प्रबल वर्षा जो बन्या परिस्थिति सृष्टि वर्तमान सुधा बन्या जो 6 जन मृत्यु होता बेले अनेक निखोज अच्छा पट्टानमतिया तो कोटायम एर्नाकुलम इडिकी त्रिशूर भाई अनेक जिलापाई रेड अलर्ट जारी करपटे कोटायम एवं इडुकी जिले में भूस्खलन घटे 12 जन निखोज अच्छा राज्यर अगर 7 जिला को अरेज वार्निंग जारी कर मुख्यमंत्री विजय राज्यर समस्त कॉलेज को अक्टोबर 20 जाए बंद घोषणा करपटे उधार स्थल सेना एवं नौसेना तासह वायुसेना को अनुरोध करिछन्ति केरल सरकार एहा परे तीन सेना उद्धार कार्यरे निजर जवान को नियोजित करिछन्ति MI-17 एवं सारंग हेलिकॉप्टर को स्टैंड बाय रे रखा जायछि एहा सह सर्दन एयर कंडारर समस्त बेस को हाई अलर्ट रे रखा जायछि। हसी परवर्ती खबर को बंधुत्व और मनीष पणिहार सृष्टि न्यारा एक दृष्टांत 27 वर्षर सद्य बहित जड़े बंधु जीवन बचाई अन्य बंधु मान होती फुसफुस कैंसर से पीड़ित गंजाम जिला कोदला पंडा साहिर महिमा नाहक व्ययबहुल चिकित्सा सहायता देवाकूर बंधु माने द्वार द्वार बुले संग्रह करुछन्ते भिक्षा 25 लाख टंकार खर्च आकलन होता कारण सरकारी हस्तक्षेप लोड़ी परिवार रोगशज्यारे जीवन सहित संघर्ष करुछन्ते कोदला पंडा साहिर महिमा नाहक
पाखरे उपस्थित रही पति सेवा शुश्रूषा करुछंती नवविवाहिता पत्नी। केबे हाथ गोड़ को आउसी देउछंती तो केबे चिपि देउछंती पाद। स्वामी हाथ को आनी निज गाले रखी जणाई देउछंती निजर उपस्थिति। स्नेहपूर्ण परस पाई बलबल करि चाहुछंती स्वामी। किए बा जानिथिला बाहाघर दिन केटा भितर माड़ी आसिबो एभली एक रोग। महिमा एबे फुसफुस कैंसर रे पीड़ित। भुवनेश्वर स्थित सम हॉस्पिटल रे विगत 6 मास हेला चालिछि तांकर चिकित्सा। रोगग्रस्त पति निकट में रही पत्नी तांकर आरोग्य कामना करुथवा बेले एपटे पुअर फोटो को धरी लुह आउ कोहरे निर्वाक पलटिछि मा। डाक्तर कहुछंती जीवन बंचाइबा को हेले 25 लाख टंका दरकार। महिमा घर एकमात्र रोजगारिया पुओ थिले, ग्यारेज करी परिवार चलाउथिले, एबे चिकित्सा रे सरी जाइछि संपत्ति। सरकार अनुग्रह करबा को निवेदन करिछंती महिमांक बापा ओ मा। कौन करिया पिलाटा तो ग्यारेज पकेथिले जे सेही धरे आमे वंशकर होतलु आउ पिलाटा बेमार पड़ी जा जगु जा थिला तो सब सरिला आउ सरकार यदि साहय होले पिलाटा बंचियो आउ कौन कोई तमंदी अनुरोध सरकार करूची तीन पिलाटा को साहय होले पिलाटा मोर बंचियो इति अनुरोध करूची सरकार। 6 मास हला सम मेडिकल ले पड़ती आमर सब सरलाणी 27 वर्ष हेची बाइक गर्दी करथला सेतुर आमे सब पोसा जाउथलु। महिमा थिले परोपकारी ओ बंधु वत्सल, तेणु तांक जीवन रक्षा करबा को आगे आछंती एकाधिक बंधु। कोदळा ठारे थिबा श्रवण सेवा अनुष्ठान मध्य सेमानक सह जोड़ी होईछि। महिमांक फोटो रोग सूचना सहित अकाउंट नंबर छपा जाइथिबा एक बैनर नै सेमाने गां को गां ओ घर को घर बुली सहायता मागुछंती। जिए जहा देला ताको ठुळ करी चिकित्सा खर्च तुलाइबा निष्पत्ति निया जाइछि। महिमांक परिवार रो आर्थिक अवस्था शोचनीय, तेणु आमे एही परिवार रो एभली दुख समय रे सहाय्य करिछु। आवश्यक चिकित्सा खर्च मिली पारिले महिमांक खुशी रो संसार पुणी फेरी पारिबो बोली कहिछंती श्रवण सेवा अनुष्ठान रो प्रतिष्ठाता जगन कुमार सेठी ओ महिमांक जणे पड़ोसी। महिमा गोटे मेला भी जुबटे आ महिमांकर सडन कैंसर होइजे बुझे नहीं, जाद्वारा कि घर आर्थिक सहायता मध्ये सेते संभळ नाहंदे, जाद्वारा से मेडिकल बेड रे पड़ी बर्तमान छटपट होती। आम तरफ आम ग्रामर बहुत युवक स्वेच्छासेवी बाकी आम अनुष्ठान सदस्य मैंने मिसी घर घर बुले महिमा पे बहुत साहय मगुचु केमी यथाशीघ्र महिमा भन होजे आ प्रकार हस खुशी संसार पुणी फेरी आसो से भाई प्रयास जारी रही। महिमा धीप सीरीयस अच्छे गोटे आस मेडिकल पड़ी से गैरेज की अथिला से मैंने से चल प्रचल होते आर कि ना सरकार जदि कौन साहय करे बोले पिला बची जाता। महिमा को साहय करने चाहूल एसबीआई अकाउंट नंबर 2009038559 कि फोनपे नंबर 7064811214 और अलेख नाहक गुगुल पे नंबर 9163878798 रे सहायता राशि प्रदान करी जीवन रक्षा रे सहयोग करंतु। गंजाम कविसूर्य नगर रु गणेश डाकुआ को रिपोर्ट अर्गस न्यूज। समय सर्ची बुलेटिन को इठी रखछु, नमस्कार।